देखा गाइस आप लोगों ने। हेलो दोस्तों, अगर वेलकम बैक टू माय चैनल। तो देख ही सकते हो, तो आज मेरे पास ये पल्सर गाड़ी आई हुई है और इसका सेल्फ का प्रॉब्लम है गाइस। और सेल्फ से दोस्तों आवाज़ भी आता है। तो किस तरीके का आवाज़ आता है मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ किक मार के दिखाता हूँ तो आपको पता चलेगा। और सेल्फ तो बैटरी इसका डाउन हो गया, इसीलिए मैं सेल्फ मार के नहीं दिखा सकता, लेकिन अभी आपको मैं किक मार के दिखाता हूँ क्योंकि आवाज़ आ रहा है। तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वही मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो बन रही है पूरी वीडियो में गाइस। तो चलते हैं, दिखाते हैं। तो कुछ इस तरीके का आवाज़ आ रहा है गाइस और मैं आपको बाइक चालू करके भी दिखाता हूँ। तो देखा गाइस आप लोगों ने। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का हम लोग का साउंड आ रहा है। तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वही मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो पूरी वीडियो में बने रहेगा गाइस। तो फटाफट से इसका क्लच चैम्बर खोलते हैं और उसके बाद सेल्फ को निकालते हैं गाइस। सेल्फ को निकाल के देखते हैं अंदर क्या प्रॉब्लम है, तो वही मैं आपको दिखाने वाला हूँ। बने रहिए पूरी वीडियो पे। तो मोबिल को मैंने ड्रेन कर लिया है और जब भी आप लोग मोबिल ड्रेन करोगे और ड्रेन नट को जब भी निकालोगे तो इसके ऊपर से जो लेयर है इसको दोस्तों हटा लेना है, क्योंकि इसमें मैग्नेट लगा होता है और इसमें आपका मेटल के पार्टिकल्स या फिर वो जो इंजन के पार्टिकल्स आते हैं वो लगे रहते हैं। तो इसको आपको हटा लेना है जब भी आप लोग मोबिल ड्रेन करोगे गाइस। तो फाइनली गाइस हमने मोटर को हमने खोल लिया है और मोटर आप लोग देख ही सकते हो, तो ऊपर से जंग खाया हुआ है पूरा। और इसको अभी हम लोग चला के भी देखते हैं कि मोटर सही है कि नहीं और मोटर से आवाज़ आ रहा है कि नहीं। तो अभी हम लोग पता लगाएंगे कहाँ से आवाज़ आ रहा है, ठीक है। तो देखते हैं। तो दोस्तों अभी दिखाता हूँ कि मोटर सही है कि नहीं। तो बैटरी पे पॉजिटिव लग चुका है, कुछ इस तरीके से हम लोग लगाएंगे और नेगेटिव को मैं स्क्रूड्राइवर से ही दे दूँगा, कुछ इस तरीके से गाइस। तो देख ही सकते हो गाइस मोटर चल रहा है कुछ इस तरीके से और मोटर से कोई भी आवाज़ नहीं है। तो इसका मतलब मोटर हमारा सही है, तो सेल्फ मोटर है। तो अंदर मैं आपको दिखाता हूँ खोल के। तो अंदर ये हाल है गाइस कुछ इस तरीके का, तो देख ही सकते हो। तो ये पानी के अंदर था इसीलिए कुछ इस तरीके का हाल हुआ है अंदर, तो देख ही सकते हो गाइस। तो और सेल्फ का ये सब जाम हो चुका है इसीलिए ऐसा आवाज़ हो रहा है। तो इसको हम लोग खोलेंगे, खोल के थोड़ा मोबिल और ग्रीसिंग करेंगे और लुब्रिकेट करके देखते हैं क्या होता है। ना तो सर्विस करते हैं पूरा इसका, फिर मैं दिखाता हूँ आवाज़ कम होता है कि नहीं। तो बन रही है पूरी वीडियो पे। इस सेल्फ मोटर को हमने पूरा मोबिल से भिगा दिया है। तो गाइस देख ही सकते हो कुछ इस तरीके से मोबिल अंदर दे के अंदर से भी सर्विस कर दिया है और बियरिंग जो है वो सब कुछ एकदम लुब्रिकेट हो चुका है। और अभी हम लोग इसको फिट करते हैं, फिट करके आपको दिखाते हैं कि इसका साउंड गया कि नहीं गया गाइस। और अंदर भी हम लोग अच्छी तरह से मोबिल से लुब्रिकेट कर दिया है और देखते हैं क्या होता है ना होता है। अभी आपको फिटिंग करके मैं दिखाता हूँ क्या रिजल्ट आया और मैं आपको बाइक चालू करके भी दिखाता हूँ। तो दोस्तों अंदर का जो पेनियम है वो आपको अच्छी तरह से लुब्रिकेट कर लेना है। बियरिंग वगैरह जो भी है अंदर, तो वो सब कुछ आपको अच्छी तरह से लुब्रिकेट करना है, जिसके कारण आप लोग उस आवाज़ से छुटकारा पा सकते हो गाइस। और वीडियो दोस्तों मैंने बनाया था लेकिन वो करप्ट हो गया था, इसीलिए दोस्तों चल नहीं रहा, तो इसलिए मेरे को घर पे बैठ के वीडियो बनाना पड़ रहा है गाइस। तो कुछ इस तरीके से आप लोग फिक्स कर सकते हो। और आप लोगों को गाइस कोई अगर अलग सा वीडियो चाहिए, किसी गाड़ी के बारे में वीडियो चाहिए या फिर कोई भी कुछ कहीं पे समझ में नहीं आ रहा, कुछ भी वीडियो चाहिए हो तो मुझे कमेंट करके बताओ, मैं उसके बारे में वीडियो बना के दूंगा गाइस। और अभी तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं, प्लीज सब्सक्राइब कर दे, किसी ऐसी ज़बरदस्त वीडियो मैं लाता रहता हूँ गाइस।